Hello students, welcome to English class 9th. I hope all of you are safe at home. So today we will study poem 3 of prose book, and the name of the poem is Rain on the Roof, written by God Skinner. In this poem the poet will tell us about his memories related to rain. So I think this is very appropriate time to study this poem as the season of monsoon is there currently and everyone is experiencing rain. So we can relate to this poem. Let's look at the first stanza. When the humid shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. Humid is something which is full of moisture. So here humid shadows refer to dark clouds which is full of water. So the poet is saying when the sky is full of these clouds which is full of moisture, full of water and which are about to bring rain. So when such clouds hover around the sky over all the starry spheres, okay, it refers to the sky. And the melancholy darkness gently weeps in rainy tears. Melancholy means sadness. So sad darkness wiped off by the rainy tears. Here poet is comparing raindrops with tears. Okay. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. अब पोइट यहाँ पे क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जब वो अपने रूम में, कॉटेज चेम्बर मीन्स रूम, जब वो अपने रूम के बेड पे सो रहे होते हैं, लेटे होते हैं, तो वो मोमेंट कितना ब्लिस का होता है, कितना हैप्पीनेस का होता है. व्हेन इज हेड रेस्ट ऑन द पिलो एंड ही इज़ लिसनिंग द पैटर साउंड ऑफ द रेन ड्रॉप्स का जो साउंड होता है वो पैटर साउंड होता है. जब रेन की ड्रॉप्स छत पर पड़ती हैं, रूफ पर पड़ती हैं, तो वो कैसा साउंड करती हैं? पैटर. अब हर एक छत पर जो रेन ड्रॉप्स पड़ती हैं वो साउंड नहीं करती. कुछ ऐसा मटेरियल होता है जिससे छत बनाई जाती है, वहीं पे ऐसा पैटर साउंड आता है. लाइक अगर टिन का रूफ है तो वहाँ पे जब रेन ड्रॉप्स पड़ती हैं तो पैटर साउंड क्रिएट होता है. ओके, सो दिस वाज योर फर्स्ट स्टैंजा. नाउ लुक एट द सेकेंड स्टैंजा. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and 1,000 dreaming fancies into busy being start, and 1,000 recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. Tinkle means soft ringing sound, यानी रेन ड्रॉप्स का जो साउंड आता है that is called tinkle. Shingles means wooden tiles used on roof. यानी कुछ रूफ ऐसी होती हैं जो शिंगल्स के द्वारा बनाई जाती हैं, यानी वुडन टाइल्स के द्वारा बनाई जाती हैं. तो पॉइंट कहता है एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स, कि जैसे ही शिंगल पर यानी टाइल्स पर कोई भी टिंकल का साउंड आता है, यानी कोई भी सॉफ्ट रिंगिंग साउंड आता है, हैज़ एन एको इन द हर्ट. एको मीन्स रिपीटेड साउंड. ओके, तो पॉइंट के हर्ट में उसका वो जो रिपीटेड साउंड आता है उसको वो इंजॉय करता है. एंड 1,000 ड्रीमी फैंसीज इंटू बिजी बींग स्टार्ट. बिजी बींग ह्यूमन के लिए यूज़ किया जाता है रेफरेंस के लिए, और यहाँ पे पोइट ने अपने लिए यूज़ किया है. कहते हैं जब भी मैं शिंगल्स पर टिंकल के साउंड को सुनता हूँ तो मेरे हर्ट में 1,000 ड्रीमी फैंसीज डेवलप होनी स्टार्ट हो जाती है. ही हैज़ 1,000 ड्रीमी फैंसीज एट दैट टाइम. एंड 1,000 रिकलेक्शंस मीन्स मेमोरीज ऑफ द पास्ट. तो जब कभी वो पैटर साउंड को सुनता है जो उसकी रूफ पर पड़ती हैं, तो उसकी जो पास्ट की मेमोरीज होती हैं वो एक ड्रीम की फॉर्म में डेवलप होकर उसके माइंड में आनी स्टार्ट हो जाती है. एंड वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ. एयर थ्रेड्स क्या होते हैं? हवा के धागे. अब हवा के धागे तो एग्जिस्ट नहीं करते, तो यहाँ पे हवा के धागों का मीनिंग है इमेजिनेशन, ड्रीम्स, जैसे कहते हैं ना सपने बुनना, राइट. तो वो यही चीज़ होती है एयर थ्रेड्स, वीव देयर एयर थ्रेड्स. अब जो क्लोथ होता है, वूफ मीन्स क्लोथ. अब जो क्लोथ होता है वो धागों से ही बनता है ना. लाइक धागे होते हैं, कोई वर्टिकल फॉर्म में होते हैं, कोई हॉरिजॉन्टल फॉर्म में होते हैं, तो वो क्रिस क्रॉस ट्विस्ट एंड टर्न करके एक क्लोथ का फॉर्म ले लेते हैं. तो इस प्रोसेस को ही वीविंग कहा जाता है. तो वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ.
और ये कब होता है? एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, कि जैसे ही मैं अपनी रूफ पर, अपनी छत पर, जो कि शिंगल्स की टाइल्स लगी हुई हैं इसलिए उस पर टिंकल का साउंड आ रहा है, तो जैसे ही मैं पैटर का साउंड सुनता हूँ तो 1000 रिकलेक्शंस ड्रीम की फॉर्म में डेवलप होके उसके हर्ट में आती हैं। किसके हर्ट में? पोइट के हर्ट में। सो दिस वॉज योर सेकेंड स्टैंजा. Now look at the third stanza. Now in memory comes my mother, as she used in years agone, to regard the darling dreamers, era she left them till the dawn. Oh, I feel here fond look on me, as I list to this refrain, which is played upon the shingles by the patter of the rain. Now in this third stanza, poet is introducing his mother. सेकेंड स्टैंजा में पोइट ने कहा था ना कि 1000 रिकलेक्शन क्रिएट होने लग जाती हैं उसकी माइंड में इन द फॉर्म ऑफ ड्रीम जब वो रेन के पैटर साउंड को सुनता है। तो रिकलेक्शन जो होती है उसकी मेमोरीज़ की, उसकी मेमोरी में कौन आती है? उसकी मदर आती है। नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर, कि वो सपने में अपनी मदर को देखने लगता है। एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन, जैसे वो बहुत साल पहले हुआ करती थी। ईयर्स अगोन मीन्स पास्ट, यानी बहुत साल पहले हुआ करती थी। नाउ शी इज़ नो मोर। टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, डार्लिंग ड्रीमर्स यहाँ पे यूज़ हुआ है पोइट के सिबलिंग्स के लिए। ओके तो पोइट यहाँ पे कहता है कि एट नाइट टाइम हम जब सारे सो जाते थे उसके बाद दे ऑल ड्रैम्ड एंड देयर मदर जो है उनको टेंडिंग करती रहती थी सॉफ्टली, राइट, एंड शी लेफ्ट देम टिल द ड्रॉन, और तब तक करती रहती थी जब तक कि डान यानी कि सुबह नहीं हो जाती थी, प्रभात का टाइम जो होता है वो नहीं हो जाता था। ओ आई फील हेयर फॉन्ड लुक ऑन मी, और मैं उसी लुक को अब दोबारा से फील कर रहा हूँ। कब? जब मैं रेन ड्रॉप्स के साउंड को सुनता हूँ। एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन, लिस्ट जो है वो लिसन का शॉर्ट फॉर्म है। एज आई लिसन टू दिस रिफ्रेन, रिफ्रेन का मीनिंग होता है कोई भी सॉन्ग या कोई भी पोएम, बट यहाँ पे इसका मीनिंग क्या है? म्यूज़िकल साउंड ऑफ द रेन, कि जैसे ही मैं रिफ्रेन को यानी कि रेन के म्यूज़िकल साउंड को सुनता हूँ, आई फील हेयर फॉन्ड लुक ऑन मी, कि मैं फिर दोबारा से अपने मदर के उस फॉन्ड लुक को फील करने लगता हूँ। विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन, यानी जैसे ही मैं उस रिफ्रेन के साउंड को सुनता हूँ जो कहाँ पे हो रहा है? शिंगल्स पे। और कब होता है? जैसे ही उस पर रेन का पैटर साउंड आता है। ओके सो दिस वॉज योर पोएम रेन ऑन द रूफ। आई होप यू अंडरस्टूड। थैंक यू।